टाइम्स ऑफ इंडिया की एक रिपोर्ट में कहा गया है कि हुकूमत ने गैर रस्मी तौर पर तमाम एयरलाइन से चीनी शहरीों को मुल्क में उड़ान न जाने को कहा है नवंबर में चीन ने हिंदुस्तान समेत गैर मुल्की शहरीों के दाखिले पर दुरुस्त वीजा और रहाइश नामे के साथ पाबंदी आयद कर दी थी इसने वाई बीमारी का हवाला देते हुए गैर मुल्कियों को मुल्क में दाखिल होने से रोकने के अपने फैसले की एक वजह करार दिया इस रिपोर्ट में कहा गया है कि हिंदुस्तान और चीन के दरमियान फिलहाल बराह रास्त परवाज़ें मातिल हैं लेकिन जो लोग सफ़र करने के अहल हैं वो तीसरे मुल्क के रास्ते सफ़र कर रहे हैं ऐसे मुसाफिर ऐसे मुल्क का सफर करते हैं जिसके साथ हिंदुस्तान में सफ़र का बुलबुला होता है वहीं से वो हिंदुस्तान के लिए टिकट बुक करते हैं इसके अलावा चीनी शहरी जो इन ममालिक में मकीम हैं जिनके साथ हिंदुस्तान ने एक एयर बुलबुला कायम किया हुआ है वो भी कारोबार और काम के लिए हिंदुस्तान का सफर कर रहे हैं हिंदुस्तान जाने वाले सयाहों के वीज़ा फ़िलहाल मातिल हैं ताहिम गैर मिल्कियों को काम के लिए और गैर सियाहती वीज़ा पर हिंदुस्तान में दाखिले की इजाज़त है रिपोर्ट में सनत के जराए के हवाले से बताया गया कि हिंदुस्तान जाने वाले बेशतर चीनी शहरी यूरोपी हवाई बुलबुला ममालिक से आ रहे हैं भारत की जानब से इन अतलात के दरमियान रद्दमल सामने आया है कि चीन ने हिंदुस्तान समंदरी जहाज़ियों को साहिल से इनकार कर दिया है और इस तरह वो चीन के पानियों में फंसे गए हैं